हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका टेक अप्लायंस गुरुजी में। मैं आपको सबसे बेहतरीन वॉशिंग मशीन दिखाना चाहता हूँ जो कि फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन आती है। इसके अंदर वॉशिंग इफेक्ट सुपीरियर आता है और जो कि वो 6 kg से लेकर 24 kg तक के वेरिएंट में मिलती है आपको। जैसे कि प्राइसिंग वाइज देखा जाएगा तो प्राइसिंग वाइज में 27,800 से स्टार्टिंग होती है तो अप टू 1,39,000 तक के रेंज में आती है, जो कि 24 kg का बड़ा मशीन है। तो अभी आपको मैं बताना चाहता हूँ सैमसंग का फ्रंट लोड आता है जो इको बबल जनरेटर वाला इको बबल सोक वाला ऑप्शन आता है। वो सबसे बेस्ट मशीन गिनी जाती है क्योंकि उसमें वॉशिंग इफेक्ट सुपीरियर आता है। वो कैसे? क्योंकि उसके अंदर जो ऑप्शन आता है वॉशिंग मशीन के अंदर, सबसे पहले तो बताना चाहता हूँ उसका मोटर होता है तो डिजिटल मोटर आता है। जो डिजिटल मोटर का बेनिफिट क्या होता है, वो ब्रशलेस मोटर होती है जो कि बिना ब्रश के वर्क करती है। क्योंकि आपको ही पता है जो मोटर में ब्रश होता है तो घस के एक ना एक दिन थोड़ा खराब होने के चांस होते हैं, जो कि ये ब्रशलेस मोटर है। ब्रशलेस मोटर की वजह से क्या होता है, उसका ब्रश घसेगा नहीं, लॉन्ग लास्टिंग है और उस पर 10 ईयर का वारंटी आता है डिजिटल मोटर पे। प्लस उसके अंदर आपको जो ब्रशलेस मोटर का बेनिफिट ये होता है कि आपको लो वाइब्रेशन लो नॉइज में वर्क करती है मशीन, स्मूथ चलती है। प्लस उसमें इको बबल प्लस बबल सोक का ऑप्शन आता है। इको बबल प्लस बबल सोक में श्योर, जैसे कि मशीन में एक एडिशनल मोटर बिठाई गई है। एडिशनल मोटर, उसके ऊपर भी 10 ईयर का वारंटी है कंपनी ने दिया हुआ। एक एडिशनल मोटर बोले तो क्या करता है वो काम वॉशिंग मशीन के फ्रंट लोड के अंदर एयर वाटर डिटर्जेंट मिक्स करके ज़्यादा से ज़्यादा फोम क्रिएट करता है। और जितना ज़्यादा फोम होगा आपको ही पता है कि वो पेनिट्रेशन के लिए कपड़ों में पेनिट्रेट होता है जल्दी से जल्दी, 40% फास्टर पेनिट्रेट होता है और वो कितने भी जिद्दी दाग हो वैसे दाग निकाल देता है, निकालने में इजी पड़ता है। नॉर्मली आप जो भी कपड़े गर्म पानी में जो वॉशिंग करते हो तो उसमें जो वॉशिंग क्वालिटी आती है वही इसी मशीन के अंदर बबल सोक ऑप्शन के अंदर आपको वही वॉशिंग इफेक्ट क्वालिटी मिलेगा इन बबल सोक, जिसकी वजह से क्या होता है 70% एनर्जी सेविंग हो रही है। क्योंकि हम क्या होता है हर कपड़ों को हमेशा गर्म पानी से ही नहीं धोते, क्योंकि बार बार गर्म पानी से धोगे आप तो क्या होता है उसका फैब्रिक वगैरह वीक हो जाता है। तो वही बेनिफिट आता है कि इको बबल सोक ऑप्शन में आपको उसको बार बार गर्म पानी से नहीं, ठंडे पानी में भी आप वो इफेक्ट ले सकते हो गर्म पानी का, जैसे कि गर्म पानी का एहसास ठंडे पानी में। फिर इसमें सेकेंड थिंग आती है, न्यू फीचर फंक्शन दिया है हाइजीन स्टीम। जो हाइजीन स्टीम क्या वर्क करता है, नॉर्मली वॉशिंग मशीन के अंदर ऑप्शन आते हैं, एक हाइजीन स्टीम ऑप्शन आता है, एक हाइजीन बेडिंग एक ऑप्शन आता है। जो हाइजीन स्टीम होता है तो क्या करता है, अंदर आपने सेलेक्ट किया है प्रोग्राम तो उसमें 20 या 25 मिनट आपका टाइमिंग और ज़्यादा लेता है, 20 मिनट से तकरीबन। तो उसमें क्या करता है पानी अंदर जो पूरा का पूरा साइकिल होता है, फॉर एग्जांपल आपका 90 मिनट का प्रोग्राम है, उसके अंदर 20 मिनट और एडिशनल ऐड हो जाएगी प्रोग्राम में, जो कि आपने हाइजीन स्टीम ऑप्शन सेलेक्ट किया है। तो नॉर्मली आप जब वॉशिंग मशीन वर्क करे आपने हाइजीन स्टीम लगा दिया तो वो क्या करता है अंदर पानी को इतना गर्म कर लेता है, 50 से 60 डिग्री टेम्परेचर गर्म पानी करता है और उसमें स्टीम जनरेट करता है। वो स्टीम जनरेट करके स्टीम से वो कपड़ों के अंदर का जो भी बैक्टीरिया वगैरह या एलर्जी वगैरह होगा 99.9% डीएक्टिवेट कर देता है। उसका टाइमिंग लिमिट है 20 मिनट का हाइजीन स्टीम का। प्लस उसके अंदर आप 4 kg के क्लोथ डाल सकते हो हाइजीन स्टीम में, और बेडिंग ऑप्शन हाइजीन बेडिंग का ऑप्शन यूज किया है तो उसमें 2 kg के कपड़े आप डाल सकते हो। प्लस इसके अंदर आपको आ जाएगा डायमंड ड्रम। जो डायमंड ड्रम सैमसंग का एक पैटर्न टेक्नोलॉजी है। डायमंड ड्रम में क्या होता है, उसका जो ड्रम होता है अंदर का इंटरनल, तो ड्रम के अंदर डायमंड शेप बने होते हैं और उसके अंदर डायमंड ऊपर होता है, होल अंदर होते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है जब मशीन जोर से स्पिन के टाइम घूमती है तो वो टाइप पे क्या होता है फैब्रिक वगैरह डैमेज होने के चांसेस नहीं होते बिकॉज ऑफ स्मॉल होल्स। क्योंकि स्क्रब करेगा तो आपका डायमंड ही तो होल तक के जाते ही नहीं है, कपड़े खींचे जाते ही नहीं है। प्लस सिरेमिक हीटर उसमें एक ऑप्शन आता है। सिरेमिक हीटर मीन्स व्हाट, नॉर्मली क्या होता है बहुत सी जगह पे हार्ड वाटर्स होते हैं, तो हार्ड वाटर्स में क्या होता है क्या हमारे जो वॉशिंग मशीन के अंदर जो हीटर लगा होता है तो हीटर पे भी क्या होता है वाइट लेयर जमना चालू होते हैं, स्केल बिल्डअप होना चालू हो जाता है। स्केल बिल्डअप की वजह से क्या होता है कुछ सालों के बाद में मशीन थोड़ा पानी गर्म करने को टाइम ज़्यादा लेने लग जाती है, तो उससे क्या होता है पावर कंजम्पशन में भी इफेक्ट पड़ने लग जाता है हमारा। तो ये सैमसंग का ये मशीन जो दिया है इसमें सिरेमिक हीटर दिया है, जो कि सैमसंग के लगभग सारे मॉडल में ही आती है, सारे ही मॉडल में आती है सिरेमिक हीटर।
सिरेमिक हीटर का बेनिफिट ये होगा कि उस पर उसके हीटर के ऊपर वाइट लेयर जमेगा नहीं, रस्ट पड़ेगा नहीं और ख़राब होगा नहीं, लॉन्ग लास्टिंग हीटर रहेगा उसका। प्लस इसमें तो वारंटी का आपको बता दिया था मैंने। वारंटी में जैसे कि आप देख रहे हो 10 साल का मोटर पे वारंटी आता है, 3 साल का कंप्लीट मशीन पे वारंटी आता है और 10 साल का इको बबल जनरेटर मोटर पे वारंटी आता है। और उन्होंने अभी ही रिसेंटली VDE सर्टिफाइड किया है कि उसका 23 ईयर तक के आपका मोटर अच्छा चलेगा। हाँ, अभी और एक बात बताना है आपको। ये वॉशिंग मशीन, फ्रंट लोड जो वॉशिंग मशीन है, कोई भी कंपनी की रहने दीजिए, लेने के पहले सिर्फ एक खास तौर का ध्यान रखना चाहिए। आपके टैब में प्रेशर अच्छा है वाटर का, अगर पानी का प्रेशर अच्छा होगा तो ही ये मशीन वर्क करेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं कर पाती है लो प्रेशर पे। आपको क्या हाई प्रेशर ही लगता है। और नॉर्मली वॉशिंग मशीन को 90 मिनट का डेली वॉश प्रोग्राम में यूज़ करना पड़ता है। जो डेली जो वॉश होते हैं ना, तो 90 मिनट लेता ही है मशीन। और हालांकि क्विक वॉश ऑप्शन भी आते हैं सब मशीन में, किसमें 15 मिनट का होता है, किसमें 30 मिनट का होता है। नॉर्मली 2 kg के कपड़े आप वॉश कर रहे हो जो ज़्यादा गंदे नहीं है, आपको लग रहा है कि भाई इतना देर मैं नहीं रुक सकते, तो वहाँ को 15 मिनट और 30 मिनट में भी क्विक ऑप्शन में जाके आप सेलेक्ट कर सकते हो ऑप्शन और वॉश कर सकते हो कपड़े। तो कैसा लगा गाइस आपको ये वीडियो? इसका बेनिफिट भी बता दिया आपका। तो इसके बारे में मुझे प्लीज़ कमेंट करके बता देना कैसा लगा वीडियो है आपको। और आपको अगर अच्छा लगा रहेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जो भी कुछ भी प्रॉब्लम मीन्स आपको लग रहा है तो प्लीज़ एक बार मुझे कमेंट करके बता देना। हम हमारे से जितना हो सके उतना जल्द से जल्द आपको उसका सलूशन भी बताया जाएगा। थैंक यू।